once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks. हे गाइस, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं आपको मेरे पीसी का एक छोटा सा रिव्यू देने वाला हूं, जिसमें मैं अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड और एडिट करता हूं। मैंने इस पीसी को नारायणी कंप्यूटर्स वैशाली नगर अजमेर से बनवाया है। तो चलिए अब बात करते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स मैंने इसमें यूज किए हैं। सीपीयू के लिए मैंने इसमें यूज किया है Intel i5-12400F यानी कि Intel 12th जनरेशन। और बात करें मदरबोर्ड की तो मैंने यूज किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला H610M जो कि DDR4 रैम को सपोर्ट करता है। इसके अलावा रैम के लिए मैंने XPG की 8GB की 3200 MHz की 4GB की 2 स्टिक्स का इस्तेमाल किया है। और ग्राफिक कार्ड के लिए मैंने Zebronics का GT610 का इस्तेमाल किया है। स्पीड और अच्छी परफॉर्मेंस के लिए मैंने एंटी स्पोर्ट्स की 256GB की NVMe M.2 SSD का यूज किया है। पावर सप्लाई के लिए मैंने इस्तेमाल की है गीगाबाइट की P450B। और फाइनली कैबिनेट की बात करें तो मैंने यूज किया है एंटी स्पोर्ट का 511 MT Max जिसमें 4 RGB फैन लगे हुए हैं। इसकी टोटल कीमत मुझे पड़ी है लगभग 45,000।